तो दोस्तों अपाची 200 सीसी है ना, 4 valve तो आइए उसमें रहेगा ही। तो इसमें जो समस्या था दोस्तों, जैसे स्टार्ट करते हैं, पहले स्टार्टिंग प्रॉब्लम था वो सॉल्व हो गया, लाइट प्रॉब्लम था वो भी सॉल्व हो गया। उसके बाद क्या, टक टक आवाज़ आने लगा। पहले कैम सब लगाए, ठीक है ना, 1600 रुपया दाम है, 1600, ठीक है ना। पहले 1400 था, अब 1600 हो गया, 200 रुपया ज़्यादा, 1600 रुपया इसका दाम है। जब लगे मतलब 80% कंट्रोल हुआ, फिर भी 20% बाकी था। गाड़ी वाला को बोले, उन्होंने बोला जो भी लगेगा लगा दो, मगर गाड़ी का साउंड होना चाहिए अच्छा। तो फिर क्या किया, रोकर लगे 696 करके, ठीक है ना, 2 रोकर का दाम 1400 रुपया। देखिए यहाँ पे आ जाओ भाई, ये हो गया कैम, ये हो गया रोकर, 1600 का कैम, 1400 का रोकर, इतना खर्चा हो गया। फिर पिस्टन लगाए, भाल्व लगाए, सेल्फ नया लगाए, सेल्फ के लिए स्टार्टिंग प्रॉब्लम था, ठीक है ना। बहुत सताया गाड़ी ने, बहुत सताया यार। रोकर कैम पूरा असेंबली मिल गया, तब जाके गाड़ी का साउंड बन गया। इसमें थोड़ा सा और एक प्रॉब्लम था, बेरिंग डाउट हो गया था। 2 बेरिंग रहना चाहिए ना, छोटा वाला बेरिंग नहीं था नया वाला कैम में। हम बोले नहीं है इसमें, तो ऐसे ही लगा, तो हम लोग दूसरा लगा एक ठो, कितना 90 रुपये ना 50 रुपये ऐसे लिया। तो ये कैम का, चलो भाई इसको पकड़ते भाई। ये हो गया कैम, ये हो गया रोकर, 1600 और 1400, ये हाथ में है सामान, जेन्युइन 200 है ना। बहुत पार्ट्स का कीमत है दोस्त। गाड़ी का हो गया साउंड क्लियर। अब हम देसी वन से, ये हेड का वायरिंग नहीं मिला, ना ही डालकुला मिला, ना ही पूरा किशनगंज में मिला, कहीं भी नहीं मिला। तो अभी देसी वन से फिट करते, गाड़ी वाला को करते फ़ोन। गाड़ी बिल हो गया बहुत, 8000 प्लस हो गया शायद। इसका सेल्फ का कीमत है दोस्तों 2800 रुपया, 200 कम 3000 रुपया, मतलब मान चलो 200 कम है ना, 3000 का ही सेल्फ का कीमत है, 2800 रुपया दाम है सेल्फ का। पिस्टन लग गया, भाल्व लग गया, रोकर कैम हर एक चीज़ लग गया, मोबाइल लग गया, मोबाइल फिल्टर हो गया। और दोस्त इसका मजदूरी थोड़ा हम ज़्यादा ही लेंगे, बहुत दिन हो गया गाड़ी और बहुत सताए। कम से कम 2 बार गए डाल खुला, 4 से 5 बार गए किशनगंज, सब पेट्रोल खर्चा जुड़ना पड़ेगा यार। सामान नहीं मिलता तो क्या करेंगे। इसका खर्चा अच्छा हो जाएगा, 8000 रुपया प्लस हो जाएगा, ठीक है ना। तो फटाफट से हम इसको फिट करते, फिर स्टार्ट करके साउंड सुनाएंगे। तो वीडियो मिस नहीं कीजिएगा, बहुत सताई गाड़ी ने।